अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ जहाँ भी होंगे खुश होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और आज फिर आई हूँ मैं आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ, कीमा आलू रेसिपी। ये बहुत ही मज़ेदार और लजीज बनती है। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। यहाँ मैंने ले लिया है हाफ़ के जी कीमा, जिसे मैंने धो के ड्राई होने के लिए रख दिया है। और कीमा आलू बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो ये हैं। यहाँ मैंने ले ली है 4 अदद मीडियम साइज़ प्याज, 3 अदद टमाटर जिसे मैंने बारीक काट लिया है, 1 टेबल स्पून कुटी हुई मिर्च, 1 टेबल स्पून पिसी हुई मिर्च, 1 टेबल स्पून हल्दी, 1 टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया, हस्ब ज़ायक़ा नमक और 6 से 8 अदद हरी मिर्चें, 2 टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन पेस्ट और 3 अदद मीडियम साइज़ आलू। तो यहाँ भगोने में हमने डाल दिया है 1.5 कप जितना ऑयल। और इसमें मैं ऐड करने लगी हूँ जो प्याज मैंने ली थी वो बारीक काट ली हैं। और प्याज को आपने ज़्यादा फ्राई नहीं करनी और कम फ्राई नहीं करनी, दरमियानी फ्राई करनी है। देखें कुछ इस तरह का प्याज का कलर आ गया है। 10 मिनट बाद प्याज मेरी हो गई है डन। तो यहाँ मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ कीमा। और प्याज के साथ मैं कीमे को थोड़ा अच्छे से फ्राई करूँगी ताकि जो कीमे का थोड़ा पानी है वो ड्राई हो जाए। और यहाँ कीमे का पानी जो तकरीबन ड्राई होने लगा है तो इसमें मैं ऐड कर दूँगी अदरक लहसुन पेस्ट इस तरह से। और अदरक लहसुन पेस्ट में मैं कीमे को अच्छे से भूनूंगी ताकि जो कीमे की स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाए। और जो अदरक लहसुन की जो अदरक लहसुन पेस्ट है वो भी अच्छे से भुन जाए, कीमे में उसकी स्मेल ना हो। तो यहाँ हमारा कीमा भी भुन गया और अदरक लहसुन भी अच्छे से भुन गया है। और यहाँ मैं इसमें ऐड करूँगी सारे मसाले जो मैंने लिए थे। और सारे मसाले ऐड करने के बाद मैं इसमें हाफ़ कप पानी ऐड करूँगी ताकि जो हमारा जो मसाला है वो जले नहीं, क्योंकि कीमे का पानी हमने भून के ड्राई कर लिया है। तो इसलिए हम हाफ़ कप पानी ऐड करेंगे और उसमें इसको अच्छे से भूनेंगे ताकि जो मसालों का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और ये अच्छे से भुन जाए। और यहाँ कि मैंने ऑयल छोड़ दिया है। अब मैं यहाँ इसमें ऐड करने लगी हूँ 1 गिलास भर के पानी। 1 गिलास मैंने पानी डाल दिया है ताकि हमारा कीमा भी गल जाए अच्छे से इसमें। और इसमें मैं ऐड करने लगी हूँ टमाटर। और मैं इसको रख दूँगी आधे घंटे के लिए लो फ्लेम पे ताकि हमारा कीमा भी गल जाए और टमाटर भी हमारे अच्छे से नरम हो जाएं। तो आधे घंटे बाद हमारे टमाटर भी नरम हो गए हैं, पानी भी ड्राई हो गया है और हमारा कीमा भी अच्छे से गल गया है। तो ऑयल भी कीमे ने छोड़ दिया है, देख सकते हैं थोड़ा बहुत इसमें पानी अभी मौजूद है। तो मैं चमचे की मदद से इसको पानी को ड्राई करूँगी इस तरह से ताकि जो हमारे टमाटर नरम हुए हैं वो भी चमचा चलाने से अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएँ। और जो सॉफ्ट हैं ये देख सकते हैं आप, मैं ये दिखा रही हूँ कि कितने अच्छे से इसमें टमाटर भी हमारे बिल्कुल गायब हो गए हैं, इसमें अच्छे से नरम होके भुन गए हैं। और यहाँ मैं इसका पानी जो है बचा है वो सब मैं ड्राई करूँगी और इसी पानी में मैं इसको भून लूँगी। और यहाँ मैंने ऐड कर दी है हरी मिर्चें और इसका पानी भी तकरीबन ड्राई होने के करीब है, इस तरह से आप देख सकते हैं। और यहाँ मैं इसमें ऐड कर दूँगी आलू। और कीमे के साथ हम आलू जब तक भूनेंगे जब तक आलू का थोड़ा कलर चेंज नहीं हो जाता। इससे ये होगा कि हमारे आलू जब हम गलाने के लिए रखेंगे तो थोड़े जल्दी गल जाएंगे। तो यहाँ कीमे ने ऑयल छोड़ दिया है और आलू भी हमारे अच्छे से भुन गए हैं। तो मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ 1 गिलास भर के पानी। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप आधा गिलास भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने 1 गिलास ऐड किया है। और मैं इसको रख दूँगी 20 मिनट के लिए दम पे ताकि ये हमारा अच्छे से आलू भी गल जाएँ और ऑयल भी ऊपर आ जाए। और 20 मिनट बाद इसका लुक कुछ इस तरह से आया है, हमारे आलू भी गल गए हैं और हमने ऑयल भी छोड़ दिया है इस तरह से। तो यहाँ मैं इसको डिश आउट करके इसके ऊपर से पिसा हुआ गरम मसाला और हरा धनिया ऐड कर दूँगी। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कैसी बनी। तो जब मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।